Hi, Vaman. Good morning. Hey, you can hear me, right? Maza awaaz yetoy tula? Just confirm if you can hear me. I'll wait till then. Hi, Vaman. Just want to confirm again. Chami will wait. I think he's having some technical issues. His audio is connecting. Yeah, I think it's connected now. Vaman, you can hear me? If you can't respond, just type yes in the chat box. Am I audible, Chami? Okay, yes, cool. Perfectly audible. Great. So, welcome. Thank you so much for... Okay, thank you, Vaman. Okay, thank you so much for being a part of this exciting webinar series where we try to educate all our clients and our friends on different topics of investing and, typically in the stock market. So, before I start, Vaman, I just want to ask you, because you are there today, have you tried, aapne kabhi IPO ko apply kiya hai? Does IPO attract you? Have you ever applied for any IPOs in the past? Or are you interested to apply for any IPOs? You can type yes or no in the chat box so I know that you are interested. Yash, hi, welcome. I see you just joined us. Okay, applied too. Great. So, just want to share some statistics with you. Our research says that IPOs are great. When IPOs are hitting the market, it means the market is ready and is excited to welcome new companies. Matlab, naya paisa aa raha hai in the market from retail investors and the HNIs and institutions. But a word of caution is that bahut sare log IPOs mein... they just run to apply for IPOs. And statistics says that only 1 out of 10 IPO will be a successful IPO. So it is very important to know which type of companies or when should you invest in IPOs. What are the things that you should look before you invest in an IPO? So today we are doing a small session on IPOs and the method to this madness. To talk about it, I have my youngest team member, Charmi Gandhi, who will tell you and share information about everything about what is there to know about IPOs. And be there till the end. We have a lot of exciting research to share with you regarding IPOs. So over to you, Charmi. Thank you so much for a wonderful introduction, Gautam sir. Welcome. And good morning, Vaman sir. Good morning, yes sir. I hope aaj ka jo session hai aapko kuch information new add karega. And IPOs, 70 plus IPO aa chuke hai ye saal mein aur add ho rahe hai, right? So is there a method in this madness? That is what we are going to talk about today. So first we will know ki IPO mein kya process hai, kaise list hoti hai company. Then we will review 2 IPOs jo abhi aa rahe hai December month mein hi. And then we are going to talk about how you can apply this IPOs, steps kaise apply karte hai, theek hai? So let's begin. Disclaimer, stocks discussed in the webinar are for educational purpose only, not to be considered as a recommendation by Money Matters. ये सब कंपनीज आपको पता रहेगा, रिलायंस, पिडिलाइट, इंफोसिस, ब्रिटानिया, एचडीएफसी बैंक, ये सब कंपनीज अभी फेमस है, राइट? जायंट कंपनीज है, बट कभी तो वो कंपनीज छोटी थी, राइट? तो जब भी वो कंपनीज छोटी थी, तो व्हाट इज आईपीओ? So the transition from a private to a public company, ये जब भी companies छोटी थी, private companies थी, तो कभी वो लोग भी first time offer लेके आए थे कि भाई कोई भी मेरे IPO मतलब मेरी company में invest कर सकते हैं, तो
IPO is basically first time offering पब्लिक के भाई मेरी कंपनी में आप इन्वेस्ट कर सकते हो. जब एक प्राइवेट कंपनी पब्लिक कंपनी में ट्रांजिशन होता है दैट इज व्हाट आईपीओ इज. सो ये कैसे होता है, आईपीओ का प्रोसेस क्या है? सो दे नीड टू हायर एन अंडरराइटर और इन्वेस्टमेंट बैंक. लाइक हु इज अंडरराइटर, ये समझने के लिए दो सिचुएशन समझते हैं, ठीक है? जस्ट अ सेकेंड. या सो ये समझने के लिए दो सिचुएशन समझते हैं. एक होता है ओवर सब्सक्राइब, एक होता है अंडर सब्सक्राइब. ओवर सब्सक्राइब मतलब क्या कि सपोज एक आईपीओ एक पर्टिकुलर इशू साइज के साथ आता है कि चलो मेरे को 5,000 करोड़ शेयर्स निकालने हैं, मेरे को 1,000 करोड़ शेयर्स निकालने हैं. ऐसे एक इशू साइज के साथ आता है, 500 करोड़ शेयर्स निकालने, कुछ भी इशू साइज के साथ आता है. सपोज उसने एक इशू साइज 5,000 करोड़ के इशू साइज के साथ एक आईपीओ आया है, अगर उतने ही अमाउंट का एप्लीकेशन आ जाता है, उससे ज्यादा अमाउंट का एप्लीकेशन आ जाता है, तो दैट इज ओवर सब्सक्राइब. मतलब कि उस दैट इज गुड फॉर कंपनी. बट वॉट इफ जितने साइज का इशू के साथ कंपनी आ रही है उससे कम अमाउंट का एप्लीकेशन आ रहा है, तो ये कंपनी के लिए रिस्क है. सो टू ट्रांसफर दैट रिस्क दे नीड टू हायर एन अंडरराइटर. इन केस पब्लिक उनका आईपीओ शेयर्स अप्लाई नहीं करती है तो अंडरराइटर्स आर द वंस हु हैज टू बाय द आईपीओस. सो दे नीड टू हायर अंडरराइटर टू ट्रांसफर दैट रिस्क. देन क्या होता है, फिर होता है रजिस्ट्रेशन फॉर आईपीओ. आईपीओ के लिए रजिस्टर करना पड़ता है, उनके लिए उनको रजिस्ट्रेशन स्टेटमेंट प्रिपेयर करना होता है अलोंग विथ आरएचपी. आरएचपी क्या है? रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस. आपने सुना रहेगा ये सेबी का जो वेबसाइट है ऑफिशियल, वहां पे आपको मिल जाएगी हर आईपीओ की कंपनीज का. उसके अंदर पूरा खजाना रहता है कंपनी का कि कंपनी क्या करती है, व्हाट इज द फ्यूचर ग्रोथ ऑफ द कंपनी, व्हाट हाउ द इंडस्ट्री इज परफॉर्मिंग, देन उसका ग्लोबल एंड कंपनी के बीच में ग्रोथ का क्या चांसेस है, मतलब ग्लोबली इंडस्ट्री कितना ऊपर है एंड यहाँ पे इंडिया में वो इंडस्ट्री कितना वर्कआउट कर रहा है, कोई लीगल पेनाल्टीज है उनपे, कोई केसेस चल रहा है. एवरी लिटिल डिटेल ऑफ द कंपनी इज प्रोवाइडेड इन दैट पर्टिकुलर आरएचपी, राइट? सो दैट रजिस्ट्रेशन स्टेटमेंट आरएचपी दैट इज वेरीफाइड बाय सेबी. नाउ हु इज सेबी? सेबी इज बेसिकली सिक्योरिटी एक्सचेंज बोर्ड ऑफ इंडिया. इट वॉज एस्टैब्लिश्ड इन 1992. हम लोग जो हमारे जैसे इन्वेस्टर्स है उनके साथ फ्रॉड ये सब कुछ ट्रांसपेरेंसी जितना हो सके उतना बढ़ाने के लिए सेबी एस्टैब्लिश किया गया है. इट इज अ रेगुलेटरी बॉडी जो रूल्स वगैरह लाता है टू प्रोटेक्ट द इन्वेस्टर्स इंटरेस्ट, राइट? सो ये डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई होते हैं उनसे एंड देन फाइनली मेकिंग एन एप्लीकेशन टू द स्टॉक एक्सचेंज. अभी जहाँ पे लिस्ट होना है वहां पे तो अप्लाई करना पड़ेगा. सो व्हाट इज स्टॉक एक्सचेंज? एनएससी बीएससी दो स्टॉक एक्सचेंज है. एक्सचेंज इज नथिंग बट एक मार्केट प्लेस जहाँ पे कंपनीज लिस्ट होती है. सो इसमें डिफरेंस क्या है एनएससी एंड बीएससी में? एनएससी न्यू है, 1992 में एस्टैब्लिश हुआ है. बीएससी ओल्ड है, 1875 में एस्टैब्लिश हुआ है. अभी एनएससी के अंडर एक बेंचमार्क निफ्टी 50 है और बीएससी के अंडर सेंसेक्स 30 है. निफ्टी 50 सेंसेक्स 30 क्या है, लेट्स सिंप्लीफाई इट. बेसिकली एक बेंचमार्क. अभी शेयर मार्केट का ऐसा बोलते ना, शेयर मार्केट का क्या हाल चल रहा है, मार्केट ऊपर है कि नीचे है, उसके लिए लोग क्या देखते हैं, मतलब क्या बेसिस पे तुम जज करोगे वो. तो उसके लिए एक बेंचमार्क बना दी गई है, निफ्टी 50 एंड सेंसेक्स 30. एक इंडेक्स है जिससे लोग बोलते हैं अगर निफ्टी 50 आज सपोज 150 पॉइंट ऊपर है तो बोलेंगे हाँ आज मार्केट थोड़ी अच्छी लग रही है. सो दैट इज हाउ मार्केट का हाल जानने के लिए दो बेंचमार्क बना दिए. अभी क्या है निफ्टी 50 के अंदर, एज द नेम सजेस्ट इज निफ्टी 50 मतलब 50 शेयर. कौन से 50 शेयर? जो भी मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से सबसे लार्जेस्ट 50 शेयर्स है वो निफ्टी 50 के अंदर आते हैं. सेम सेंसेक्स में 30 शेयर्स आते हैं, राइट? सो एनएससी के अंदर कितनी कंपनीज है? 1739 कंपनीज है. एनबीएससी के अंडर 5529 कंपनीज है. सो दैट इज हाउ अभी आईपीओ तो लिस्ट होता है. आईपीओ लिस्ट हो गया ऐसे मतलब ये एक प्रोसेस फॉलो होती है. अभी कौन आईपीओ अप्लाई कर सकता है? आईपीओ लिस्ट हो गया ना, हु कैन अप्लाई फॉर इट? रिटेल इन्वेस्टर्स लाइक यू एंड आई, हम सब जो भी 2 लाख के अंडर एक पर्टिकुलर आईपीओ में इन्वेस्ट करता है और दे आर रिटेल इन्वेस्टर्स. They come under the category of retail investors, individual HUF, NRIs, जो भी 2 लाख के अंडर इन्वेस्ट कर रहा है. सो 35% जो इशू साइज है, मतलब जो मैंने बोला कि मार्केट इशू साइज जो आता है 5,000 करोड़ पहले जो बात की, उसका जो 35% है वो रिटेल इन्वेस्टर्स को दिया जाता है. कितना उनके लिए अलॉट किया रहता है साइड, मतलब कितना रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए है. देन कम्स हाई नेटवर्थ क्लाइंट्स HNIs, देन नॉन
institutional investors. So HNIs and NIIs kya hai? Jiska bhi 2 lakhs ke upar jo apply karta hai ek particular IPO mein, they are HNIs. So unke liye 15% rakha allot kiya gaya hai. And then QIIs, qualified institutional investors, commercial bank, public financial institution, mutual fund houses, then FPIs, ye sare comes under the category of QIIs. So jo major portion hai, hota hai IPO ka, wo inko allot kiya jata hai 50%. ओके एंड इसमें से भी जो एंकर इन्वेस्टर्स सुना रहेगा तो इसमें से भी जो 10 करोड़ और अबव का एक पर्टिकुलर आईपीओ में डालता है दे आर कॉल्ड एंकर इन्वेस्टर्स सो क्यूआईआईज में एंकर इन्वेस्टर्स रहता है अभी ये जो आईपीओ की प्रोसेस बात की कौन-कौन अप्लाई कर सकते हैं आईपीओ में ये सब बात कर ली तो अभी एक आईपीओ चल रहा है आई डोंट नो वामन सर आपने अप्लाई किया है मैप माय इंडिया के लिए ऑलरेडी आ चुका है ये आईपीओ यस सर हैव यू अप्लाइड फॉर इट No, okay. Yash Khanna, yes sir. Have you applied for MapMy India CE Info System? Okay. So basically, अभी भी आपके पास एक दिन है तो पता लगाते कि अप्लाई करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए सो इशू पीरियड इज 9 दिसंबर टू 13 दिसंबर इशू प्राइस इज 1000 टू 1033 लॉट साइज इज 14 शेयर्स तो बेसिकली कंपनी क्या करती है पहले तो ये समझते हैं द कंपनी इज डेटा एंड टेक्नोलॉजी प्रोडक्ट्स एंड प्लेटफॉर्म कंपनी लीडिंग प्रोवाइडर ऑफ एडवांस्ड डिजिटल मैप्स जियोस्पेशियल सॉफ्टवेयर्स लोकेशन बेस्ड आईओटी टेक्नोलॉजीज एंड व्हाट इट ऑफर्स मास सास पास मीनिंग Maps as a service, software as a service, platform as a service. So basically, कभी भी मैप सुनते तो पहले तो यही डाउट है कि गूगल मैप सुना है ये मैप माई इंडिया कहाँ से आ गया अपन को मैप माई इंडिया मोस्ट लोगों को ये आईपीओ के पहले तो पता भी नहीं था मैप सुनते तो गूगल मैप्स ही आता है राइट सो पहले तो डिफरेंस क्या है ये समझते हैं एंड हाउ मैप माई इंडिया अर्न्स तो अभी जो गूगल मैप्स है और इसका मेन बिजनेस मॉडल ही पूरा अलग है गूगल मैप्स का बिजनेस मॉडल है B2C बिजनेस टू कंज्यूमर मतलब कि वी आर द एंड यूजर्स राइट हम लोग गूगल मैप्स यूज करते हैं बट फॉर मैप माई इंडिया इट इज B2B बिजनेस टू बिजनेस मॉडल और B2B2C बिजनेस टू कंज्यूमर मॉडल ठीक है तो मतलब कि बेसिकली उनके जो एंड यूजर्स है वो हम नहीं है जो बिजनेसेस है वो है तो मतलब कि सपोज HDFC बैंक एयरटेल जो GST का पोर्टल है ये सारे जो कोविन ऐप पकड़ लो ये सब कुछ जो है ये इनकी सर्विस यूज करते हैं फ्लिपकार्ट B2B2C के अंदर अगर मैं बोलूँ तो ये प्रोवाइड करते सर्विस टू फ्लिपकार्ट एंड फ्लिपकार्ट प्रोवाइड करते सर्विस टू अस तो B2B2C तो आप अगर देखोगे तो फूड डिलीवरी एप्स लॉजिस्टिक्स ई कॉमर्स हर एक जगह पे GPS चलता है जरूरी है कार सर्विस प्रोवाइडर ये सब जगह पे GPS की जरूरत होती है तो ये उनको सर्विस प्रोवाइड करता है ठीक है सो देयर बिजनेस मॉडल इज बेसिकली B2B2C सो व्हाट दे ऑफर मैप्स एज अ सर्विस सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस सो सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस मीनिंग अगर सिंप्लीफाइड करके बोलूँ तो कोई भी अगर आप IT कंपनी देखोगे तो वो लोग क्या करते हैं अगर कस्टमर ने बोला कि मेरे को सपोज एक ऐसा सॉफ्टवेयर चाहिए तो वो कस्टमाइज करके उनको देगी एंड देन वन टाइम जो भी फीस होगी वो ले लेंगे एंड उसके ऊपर कुछ AMC चार्जेस एंड ये लाइसेंस फीस वो सब कुछ ले लेंगे ठीक है बट वॉट मैप माई इंडिया डस कि उन्होंने एक स्टैंडर्ड सॉफ्टवेयर बना के रखा है वो कस्टमाइज नहीं करता है वो स्टैंडर्ड सॉफ्टवेयर बना के रखा है एंड दैट दे ऑफर एंड उसके बेसिस और फीस वन टाइम नहीं होती उनकी सब्सक्रिप्शन बेसिस पे रहता है तो मतलब रिकरिंग है इनका जो इनकम है वो सब्सक्रिप्शन बेसिस पे देते हैं कस्टमाइजेशन प्रोवाइड नहीं करते तो दैट कम्स अंडर SaaS सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस देन प्लेटफॉर्म एज अ सर्विस दे प्रोवाइड सो बेसिकली ये सब कुछ प्रोवाइड करती है IT बेस्ड कंपनी है नाउ लेट्स लुक एट व्हाई यू शुड अप्लाई फॉर द कंपनी व्हाई यू शुड अप्लाई फॉर दिस कंपनी मार्केट लीडर इन इंडिया फॉर डिजिटल मैप्स एंड लोकेशन इंटेलिजेंस मैंने आपको बिजनेस मॉडल बोला B2B एंड B2B2C के मार्केट लीडर है ये देन प्रोप्राइटरी टेक्नोलॉजी एंड नेटवर्क इफेक्ट अभी 25 ईयर्स से ये बिजनेस में है तो बाय द टाइम उनके पास इतना डेटा है इतना
डेटा एंड इनके क्लाइंट्स, मैंने बोले आपको गवर्नमेंट, देन एयरटेल, फ्लिपकार्ट, पेपाल, इतने हाई एंड क्लाइंट्स हैं, तो इसके लिए इनका नेटवर्क इफेक्ट है वो बहुत स्ट्रांग है, तो उसके वजह से उनको कॉम्पिटेटिव एज मिलती है. देन हैविंग प्रेस्टिजियस कस्टमर्स, आई ऑलरेडी टोल्ड यू द नेम्स ऑफ द कस्टमर्स, देन ग्लोबल इंडिपेंडेंट जियोस्पेशियल प्रोडक्ट्स एंड प्लेटफॉर्म प्रोवाइडर. सो बेसिकली इनका जो भी पूरा सिस्टम है वो इन हाउस है, ठीक है, मतलब कि इनको कुछ मशीनरी और इसके लिए बहुत असेटलाइट कंपनी है. अगर मैं बोलूँ तो मेन उनको क्या चाहिए, टेबल्स चाहिए, कंप्यूटर्स चाहिए और ह्यूमन रिसोर्सेस चाहिए, बाकी कुछ भी बड़ी मशीनरी की जरूरत नहीं है, बिकॉज जितना भी डेटा है उन्होंने ऐसा सिस्टम बनाया कि वो क्लाउड में सेव हो जाता है, दैट्स इट. तो जो एक बार सॉफ्टवेयर बना दिया उसका जो फिक्स्ड कॉस्ट लगा, दैट्स इट. उसके अलावा कुछ उनको हाई एंड मशीनरीज और वो सब की जरूरत नहीं पड़ती. सो ग्लोबल इंडिपेंडेंट जियोस्पेशियल प्रोडक्ट एंड प्लेटफॉर्म प्रोवाइडर, सब कुछ उनका इन हाउस है. देन व्हाई यू शुड नॉट अप्लाई फॉर द कंपनी, वी लुक्ड एट स्ट्रेंथ एंड अभी वीकनेस की तरफ देखते हैं. इनएबिलिटी टू मेंटेन और अपडेट डेटा बेस में हार्म कंपनीज रेपुटेशन. अभी जैसे कि आपको पता है कि ये मैप माई इंडिया रियल टाइम डेटा उनको अपडेट करना है, राइट, तो इसमें थोड़ा सा भी अगर मिसहैंडलिंग होता है, गलत जाता है, तो इट माइट हार्म दी रेपुटेशन ऑफ द कंपनी. देन हाई रेवेन्यू डिपेंडेंसी ओवर अ लिमिटेड नंबर ऑफ कस्टमर्स. अभी इनका जो अगर आप फाइनेंशियल्स देखोगे तो जो मेजर रेवेन्यू आता है दैट कम्स फ्रॉम ऑटोमोटिव सेक्टर एंड देन गवर्नमेंट एंड देन मतलब ऑटोमोटिव सेक्टर्स, देन गवर्नमेंट एंड देन अस एंटरप्राइज. ये चार जो सेक्टर्स है वो उनके मेजर रेवेन्यू के पार्टिसिपेंट्स है, राइट. सो बहुत डिपेंडेंसी एकदम सिलेक्ट सेक्टर्स के ऊपर है उनकी. तो जैसे कि अभी कोविड आया था तो ऑटो सेक्टर्स थोड़ा डाउन चल रहा था, तो उनका भी रेवेन्यू ड्रॉप हुआ था, राइट. सो बहुत सिलेक्ट सेक्टर्स के ऊपर उनका परफॉर्मेंस डिपेंड करता है. सो दैट इज वन नेगेटिव पॉइंट, अदरवाइज कंपनी इज क्वाइट गुड. एंड नाउ वन मोर आईपीओ इज कमिंग, डेटा पैटर्न्स. किसी ने पारस डिफेंस के लिए किया था क्या अप्लाई, पारस डिफेंस? अभी अभी आया था, आई गेस अक्टूबर, अक्टूबर में आया था. वामन सर आपने किया था अप्लाई पारस डिफेंस के लिए? गौतम सर आपने किया था? यस, अलॉट हुआ था आपको बट डिडंट गेट द शेयर्स, आई हैड अप्लाइड. ओके, सो सिमिलर आईपीओ आ रहा है डेटा पैटर्न्स. सो डेटा पैटर्न्स इज डिफेंस एंड एरोस्पेस इलेक्ट्रॉनिक सोल्यूशन प्रोवाइडर केटरिंग टू द इंडिजिनियसली, मतलब कि जहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग होता है वहाँ पे वो लोग सप्लाई करते हैं डेवलप्ड डिफेंस प्रोडक्ट इंडस्ट्री. तो कंपनी क्या ऑफर करती, कंपनी ऑफर्स टू द एंटायर स्पेक्ट्रम, स्पेस, एयर, लैंड, सी, पूरा कवर करती है. व्हाट दे ऑफर, दे ऑफर प्रोसेसर, पावर, रेडियो फ्रिक्वेंसी, माइक्रोवेव, एम्बेडेड सॉफ्टवेयर, मैकेनिकल इंजीनियर्स एंड अदर्स. सो बेसिकली ये सॉल्यूशंस, इलेक्ट्रॉनिक सॉल्यूशंस प्रोवाइड करती है, तो इनके लिए क्या प्रोसेसेस, हार्डवेयर डिजाइन करना, सॉफ्टवेयर डिजाइन करना, फर्मवेयर डिजाइन करना, ये सब कुछ डेटा पैटर्न्स करती है. सो व्हेन इज द आईपीओ कमिंग, आईपीओ इज कमिंग ऑन 14 दिसंबर टू 16 दिसंबर. द प्राइस बैंड इज 555 टू 585 एंड शेयर्स का लॉट साइज है 25 शेयर्स, तो अराउंड 15,000 के अंडर ही रहता है एक, अगर आपको एक लॉट अप्लाई करना है तो. सो सॉरी, हाँ, व्हाई यू शुड अप्लाई फॉर द कंपनी, वर्टिकली इंटीग्रेटेड एंड वेल पोजिशन, काफी एक्सपीरियंस है कंपनी, आई गेस 30-35 ईयर्स से है, स्ट्रॉन्ग इन हाउस डिजाइनिंग एंड मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटीज, दे हैव वेरी एक्सीलेंट ह्यूमन रिसोर्स, देन उनके पास एल्गोरिदम्स है अच्छे खासे, जो वो फर्मवेयर वगैरह डिजाइन बनाती है ये सब कुछ इनहाउस करती है. देन साउंड ऑर्डर बुक वैल्यू अक्रॉस प्रोडक्ट कैटेगरीज, द सर्टिफाइड मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटेड चेन्नई, 5.75 एकर लैंड की मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटी फैसिलिटी है, और ये इनको एक्सपांड करनी है, इसके लिए भी आईपीओ में वो आ रहे हैं. आईपीओ का जो भी पैसा जाएगा सम पोर्शन विल गो टू एक्सपांड दिस फैसिलिटी. देन कस्टमर्स लाइक डीआरडीओ, ब्रह्मोस, एरोस्पेस, जीओआई, तो ये सब उनके कस्टमर्स हैं. नाउ व्हाई यू शुड नॉट अप्लाई फॉर द आईपीओ, रेवेन्यू डिपेंडेंसी ऑन गवर्नमेंट एंड प्राइवेट सेक्टर्स. सो गवर्नमेंट पे बहुत ज्यादा रेवेन्यू का उनका डिपेंडेंसी है, अगर आपने कस्टमर्स के जैसे नाम देखे तो बहुत ज्यादा डिपेंडेंसी, मतलब बहुत कॉन्सेंट्रेटेड रेवेन्यू जहाँ से आता है वो बहुत कॉन्सेंट्रेटेड है, ये एक है सिर्फ नेगेटिव पॉइंट. देन ड्यू टू डायनामिक इंडस्ट्री कंपनी नीड्स टू स्टे अपडेटेड, एंड देन सिग्निफिकेंट पोर्शन ऑफ मनी रेस्ड विल गो टूवर्ड्स रिपेमेंट ऑफ
डेट्स, तो जो ऑब्जेक्टिव्स है जैसे कि एक चेन्नई का फैसिलिटी बढ़ाना है, तो उसमें से एक है कि उनको रीपेमेंट भी करना है डेट्स का. एंड देन वन मोर ऑब्जेक्टिव वॉज के दे वॉन्ट टू जो भी आईपीओ वगैरह जो चार्जेस उनके डेली वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट कंप्लीट करने के लिए दे आर कमिंग अप विद द आईपीओ. सो नाउ हाउ स्टेप्स टू अप्लाई फॉर द आईपीओ कैसे करोगे, दिस इज एडलवाइज का इंटरफेस. आपको जस्ट पांच स्टेप, पांच क्लिक पे आपका आईपीओ अप्लाई हो जाएगा. इट्स वेरी सिंपल. यहाँ पे अगर आप लेफ्ट हैंड साइड पे देखोगे आपका प्रोफाइल का नेम होगा, वहां पे क्लिक करोगे, देन यू नीड टू क्लिक ऑन प्राइमरी मार्केट्स. वहां पे एक आईपीओ का ऑप्शन होगा, जैसे ही आईपीओ पे क्लिक करोगे यू विल गेट ऑन दिस पेज, मतलब ये पेज पे आ जाओगे आप. Then here all the details, necessary details of the IPO is given. जैसे कि यहाँ पे लिखा है मैप माई इंडिया आईपीओ, प्राइस बैंड लिखा हुआ है 1000 to 1033, मार्केट लॉट लिखा हुआ है कि कितने शेयर अप्लाई करने हैं आपको, कितना सब्सक्रिप्शन हुआ है. सब्सक्रिप्शन मतलब अभी तक मैंने जो बोला कि इतना इश्यू साइज के साथ आया है, तो उसमें से 2.02x तो ओवर सब्सक्राइब हुआ है, अंडर सब्सक्राइब हुआ है, कितना सब्सक्राइब हुआ है वो लिखा है. देन इफ यू लाइक दी आई पी ओ यू कैन जस्ट अप्लाई. एंड देन उसके बाद आपको क्वांटिटी यहाँ पे अगर आपको ऐड करनी है, एक लॉट से ज्यादा करना है तो इधर प्लस पे क्लिक करना है आपको. अगर एक लॉट अप्लाई करना है तो जस्ट बिड एट कट ऑफ प्राइस करके ये प्राइस आ जाएगा. एंड प्रोसीड करोगे तो यहाँ पे आपको यूपीआई का आपका डिटेल्स आना है, सबमिट करना है, दैट्स इट. फिर यूपीआई पे जाके आपको पेमेंट अप्रूव करना है एंड आपका आईपीओ अप्लाई हो जाएगा. सिंपल 5 steps, ठीक है. सो नाउ what we think about IPO, what is our rating according to us, how good is this IPO. So we rate it both at 8. बहुत अच्छा IPO है, sound company है, profitable company है, last 3 years से profit making companies है ये, and both company has bright future. So you can apply for the IPO. I am going to apply for the IPO. Yeah, thank you so much. That's it from our side. And I'd like specific questions which probably Omkar joined in late. Okay, Omkar's left. So Vaman or Yash, any specific questions that you have with respect to IPO which you think probably we've not covered? I would love to take it up. Okay, thank you, Yash. No problem. Not an issue. So we constantly keep on taking such topics of interest of a lot of people. So whenever we do, okay, what if it's not allotted? Yes, Vaman, typically what happens is if you don't get the allotment of the shares on the day the shares get listed, you can, so now they come in the secondary market, the main market, which we said stock market, and you can buy it from there directly. Not a problem at all. So, primary market mein aap jab lete ho, to aapko wo rate pe apply hota. Anything else you want to add, Charmi? Cool. So, thank you, Yash. Thank you, Vaman, for being a part of the session. And if you have anything that you want to know more, you can get in touch with us. That's my number mentioned. You can also email to us and we'll be more than glad to share information. Yash, I see you for the first time. So if there is something that you want to start your equity investing or you want to get your account open, you can get in touch with my team and we'll help you open your account in Edelweiss. It's a fantastic software that they have and it's very convenient for anyone to invest in IPOs. All right. And also with this webinar we are starting a series jahan pe jo bhi acche IPOs aayenge we will make a 2-3 minute small video about it ki kya review hai, what are the strengths, what are the weakness and what our rating is, and we will be sending it to the people who are interested. So you just need to type interested in the Facebook live. Hamara ye jo pura webinar hai wo Facebook pe bhi live ho raha hai, so you need to just type interested in the comment and we will send you a message. Matlab hum log aapko samne se message karenge, you just need to give us your number and we will add you in the group jahan pe aapko IPO ke details pata chal jayenge, as in when new IPOs are coming details pata chalegi, our rating, what we feel about the IPOs, and there would be a small brief about the same. And now next Sunday we are coming up with very interesting webinar. So basically abhi recently maine ek statistics padha, jaise ki sir ne subah bola ki out of 8,000-7,000 companies that are listed, usme se sirf
Kitni 15%, sir, right? Yeah, 15% are the companies that you know actually gives you good return. So wo identify karne ke liye jo ek system hoti hai, process hoti hai. So what is that system to identify those shares? We are going to talk about that today. That on the next Sunday. So please join us. Thank you so much. See you next time. Thomas, sir, thank you so much for being a part. Have thank a nice you. Day, sir. Take care. Have a nice day. Thank you.